अक्सर लोगों का ये मानना है कि हमें हिचकी इसलिए आती है कि हमें कोई याद कर रहा होता है। इस खुशफहमी से बाहर निकल के हम देखते हैं कि हिचकी की वजूहात क्या हैं और हम इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। हिचकी एक मसल के कंट्रैक्शन की वजह से होती है। आपके पेट के और सीने के दरमियान में एक मसल, एक पट्टा होता है जो एकदम से सिकुड़ता है और एक आवाज़ पैदा होती है जिसको हिचकी कहते हैं। आपके सीने और पेट के दरमियान एक मसल होता है जिसको डायाफ्राम कहते हैं। किसी वजह से अगर वो एकदम से सिकुड़ता है तो आपके सीने में फेफड़ों को एकदम जगह मिल जाती है और उनके अंदर ऑक्सीजन या हवा की मिकदार एकदम से जाती है और जो आपका वोकल कॉर्ड होता है वो एक साउंड प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से आपको हिचकी आती है। एकदम से और स्पीड के साथ आपकी हवा की नाली में हवा का जाना और आपके वोकल कॉर्ड का क्लोज होना एक आवाज पैदा करता है जिसको हिचकी कहा जाता है। अब इस पर बात करते हैं कि इसका इलाज कैसे मुमकिन है। सबसे पहले यह है कि अगर आपको कोई शख्स याद कर रहा है तो बराए मेहरबानी आप उसको फोन करके ये कहें कि अभी मुझे याद नहीं करो। लेकिन अगर इसके इथेंटिक इलाज के ऊपर बात करें, सबसे पहले यह है कि आप थोड़ी देर के लिए अपनी सांस रोक लें या उसके अलावा एक पेपर के अंदर सांस लें। उसमें यह होगा कि आपके जिस्म में ऑक्सीजन की जो मिकदार है वो थोड़ी कम होगी और कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार थोड़ी बढ़ेगी, तो आपकी हिचकी ठीक हो जाएगी। और दूसरे नंबर के ऊपर है आपके घर में मौजूद जो शुगर है, आप उसको थोड़ी देर मुंह में रखें और उसको थोड़ा चबाएं, तो उसकी वजह से भी जो आपकी हिचकी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और तीसरे नंबर के ऊपर होता है आइस वाटर, जो होता है आइस कोल्ड वाटर, उसको थोड़े थोड़े सिप्स लें। अगर आप इस तरीके से करेंगे तब भी आपकी जो हिचकी है वो ठीक हो जाएगी। और चौथे नंबर के ऊपर है अगर आपके इर्द गिर्द किसी शख्स को हिचकी आ रही है और वो ठीक नहीं हो रही, तो आप उसको कोई शॉकिंग न्यूज़ दें, भले वो ठीक ना हो, तो इस तरीके से उसका ध्यान बटेगा और उसकी जो हिचकी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। लेकिन इसके अलावा कुछ हिचकी ऐसी होती हैं जो किसी मेडिकल कंडीशन की वजह से होती हैं। अगर आपको 48 घंटे में, मतलब कि 48 आवर में हिचकी ठीक नहीं हो रही, तो आपको लाजमी डॉक्टर को दिखाना है। लेकिन उसके साथ साथ अगर आपको हिचकी आ रही है तो आप जो खाना है वो जल्दी जल्दी नहीं खाएंगे, स्पाइसी खाने का इस्तेमाल नहीं करेंगे और उसके साथ साथ जो स्मोकिंग है वो बिल्कुल नहीं पिएंगे। इस मुख्तसर वीडियो का यहाँ पे एंड करते हैं। चैनल पे आने का शुक्रिया। वीडियोस खुद भी देखें और अपने दोस्तों से भी लाजमी शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।